डी लाइट न्यूज गरीब की आवाज से चित्रकूट मानिकपुर मंडल ब्यूरो देव कुमार की खास रिपोर्ट। ब्रेकिंग न्यूज मानिकपुर के मंडप्पा जंगल में अवैध खनन चल रहा है, जिसमें 5 ट्रक लगे हैं, 2 जेसीबी लगे हैं। लगातार खनन जारी है। सुबह से 3 बजे तक कोई अधिकारी या किसी का पता नहीं है। हम वहां जाकर देखे, कोई नहीं मिला।